हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाली हूँ आप कैसे नोटिफिकेशन ऑन सेट कर सकते हो वो पोको फ़ोन में। और फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले सेटिंग में मूव होना पड़ेंगे। सेटिंग में मूव होने के बाद यहाँ से आपको स्क्रॉल करके आना पड़ेंगे। और उसके बाद स्क्रॉल करके आने के बाद यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो इस पर आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन में क्लिक करना है। ठीक है, साउंड एंड वाइब्रेशन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन के ऑप्शन देखने को मिलेंगे साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग के अंदर। तो इस पर आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन में ही क्लिक करना, आई मीन नोटिफिकेशन में ही क्लिक करना। ठीक है, साउंड एंड वाइब्रेशन में क्लिक करने के बाद उसके बाद नीचे में आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेंगे। ऐसे स्क्रॉल करते जाएंगे तो ठीक है, ये सबसे आप ना नोटिफिकेशन ऑन सेट कर सकते हो, यानी कि ऑनलाइन सेट कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर हैप्पी वाली सेलेक्ट किया। हैप्पी वाली सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप कुछ पसंद आई, इसमें से आप ये वाली ऑप्शन देखने को मिलेंगे बेल जैसे, इसमें क्लिक कर देना। फिर यहाँ पर नोटिफिकेशन के लिए सेट करना चाहते हो तो नोटिफिकेशन में सेलेक्ट कर देना। टेक्स्ट मैसेज के लिए सेट करना चाहते हो ये साउंड, तो टेक्स्ट मैसेज के लिए सेट कर देना। ठीक है, आपको सेलेक्ट करके ओके में क्लिक कर देना, यानी कि अप्लाई में क्लिक कर देना। और उसके बाद जो भी आप नोटिफिकेशन सेट करना चाहते हो वो अभी सेट हो जाएंगे। ठीक है, तो मैंने इसमें कैंसिल में क्लिक कर दिया। उसके बाद बैक बटन में क्लिक कर दिया। उसके बाद नीचे में आपको प्रोफाइल के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। मैं ऑफलाइन रिंगटोन सेट करने के लिए बता रही हूँ। इसमें प्रोफाइल में क्लिक करना है आपको। प्रोफाइल में क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे रिंगटोन के ऑप्शन। तो इस पर आपको यहाँ पर रिंगटोन में क्लिक करना है। ठीक है, इसमें रिंगटोन में क्लिक करने के बाद अगर आप ऑफलाइन यहाँ से नोटिफिकेशन के लिए साउंड सेट करना चाहते थे यहाँ से आप सेट कर सकते हो। ठीक है, आपको बस अप्लाई में क्लिक करके ओके में क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने अप्लाई में क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पर रिंगटोन, टेक्स्ट मैसेज, नोटिफिकेशन, अलार्म, इसमें से बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं ऑफलाइन में। तो इसमें से आप सेलेक्ट कर सकते हो रिंगटोन के लिए सेट करना चाहते हो, टेक्स्ट मैसेज के लिए, नोटिफिकेशन के लिए या फिर अलार्म के लिए। तो इसीलिए आप नोटिफिकेशन साउंड सेट करना चाहते हो तो यहाँ पर नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके आपको सेट करना है। ठीक है, तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।